जैसे अजवाइन का धुआं पशुओं को बहुत फायदा करता है। बहुत ज़्यादा सर्दी बैठ जाती है, छोटे बच्चों को भी बैठ जाए, छाती में दर्द हो सर्दी से, तो आग के ऊपर अजवाइन का धुआं दे दो, तत्काल फायदा मिल जाएगा। उसी प्रकार से सुनिए, कफ बैठ गया है, कफ निकल नहीं रहा है, छाती पर जम गया है, गले में जम गया है कफ, और बहुत बार निमोनिया होता है तो प्राय ऐसा हो जाता है उसमें, तो उसके लिए आग के अंगारे पर हल्दी डालें और उसका धुआं लें, तत्काल राहत मिल जाएगी, फायदा मिल जाएगा। हल्दी का धुआं इतना फायदा करता है।